हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइफगार्ड डेटा रिकवरी। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये सीगेट 2 TB डेस्कटॉप हार्ड ड्राइव है। कस्टमर का प्रॉब्लम था, हार्ड ड्राइव क्लिकिंग कर रही थी, हेड डैमेज था इसके अंदर। तो कस्टमर क्लिकिंग साउंड आने पे बार बार पावर देने से हार्ड ड्राइव के अंदर स्क्रैचेस पड़ गए हैं। तो देखिए, जैसा कि आपका इंपॉर्टेंट डाटा जैसा होता है उसको रिकवरी करना इम्पॉसिबल हो जाएगा। देखिए, आप बार बार पावर देने से आपकी हार्ड ड्राइव में स्क्रैचेस पड़ गए हैं। वो भी स्क्रैचेस देख रहे हैं आप कैसे, कितने स्क्रैचेस हैं। इसको नॉन स्टॉप पावर लगाने से ऐसे स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। सो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर हार्ड ड्राइव में जो है आपकी क्लिकिंग साउंड आए या हार्ड ड्राइव डिटेक्शन ना करे तो आप उसको पावर मत दीजिए, वरना ऐसे स्क्रैचेस पड़ जाएंगे जिससे अपना डेटा रिकवरी करना इम्पॉसिबल हो जाएगा। थैंक यू सो मच।